رحمة للعالمين وأمير المؤمنين وسيدة النساء العالمين وأئمة الطاهرين بابا زبلنتر صلوات سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، एक दफा सूरह फातिहा और तीन दफा सूरह इखलास बानी मजलिस के तमाम मरहूमीन जुमला मोमिनीन और मोमिनात बिलखुसूस शुहदाए आज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। بسم الله الرحمن الرحيم، قل الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. صدق الله العلي العظيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك على كل شيء قدير. صلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يحصي نعمه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على المهيمن على رسله والخاتم لأوصيائه والشافع إليه والمكين لديه والمطاع في ملكوته الأحمد من الأوصاف لأبي القاسم محمد صلوات وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين سيما بقية الله في أرض روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه فدا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيكم عذاب أليم. صلوات. خدا کی فضل و کرم سے ہم سال اسلامی کا آغاز یاد اہل البیت بالخصوص شہادت سید الشہداء سیدہ شباب اہل الجنہ علیہ السلام سے کرتے ہیں. ہماری جان قربان اس ذات، اس ہستی پر کہ جس کی اس دنیا میں ولادت نے ہی زمین سے زیادہ آسمان کو یہ خبر دی کہ اللہ نے اس کشتی نجات کو، اس چراغ ہدایت کو بھیج دیا جو انسانیت کی تکمیل کے لیے وہ مثال قائم کرے گا کہ اپنے پرائے چاہنے والے، مبغض، بغض رکھنے والے، جو لوگ حق کے متلاشی ہوں گے، عدالت چاہیں گے، ہر کوئی اس کا حصہ بنے گا. ایسا ہی ہے، ہم سب جو یہاں پر موجود ہیں، ہمارے لیے یہ مقام شکر کا ہے کہ ہم غم سید الشہداء کا حصہ ہیں. سب سے پہلے جب فرش عزا بچھتی ہے، یہ بات ہمیں خود اپنے لیے بھی بطور تذکر پڑھنے والا ہونے کی حیثیت سے، اور جو بانیان مجلس ہیں انتظام کرنے والا ہونے کی حیثیت سے، اور جو اس فرش عزا پر بیٹھے ہیں ان کے لیے عزادار ہونے کی حیثیت سے، کہ یہ بہت فخر کی بات ہے، یہ تبریک کا، مبارک بادی کا مقام ہے، یہ شکر کی منزل ہے کہ ہم غم سید الشہداء کا حصہ ہیں. لیکن ہمیں ایک حقیقت کو نہیں بھولنا کہ یہ جو خوبصورت عمل ہم انجام دے رہے ہیں، یہ میری اور آپ کی خوبصورتی نہیں ہے، اس میں میرا اور آپ کا کمال نہیں ہے. مجلس پڑھنے والی ہوں، اس میں میں نے کوئی تیر مار دیا. آپ عزادار ہیں، فرش عزا پر آ گئے، محب امام ہو گئے، اس میں آپ کی بڑائی ہو گئی، یا جس نے خوبصورت منبر سجا دیا اس نے کوئی بہت بڑی خدمت کر لی.
हम सब की हैसियत उस खाली आईने की तरह है जो कुछ नहीं दिखा सकता जब तक उसके सामने कोई आकर खड़ा ना हो जाए। हाँ, आईने के अपना कोई अक्स होता है, जो हम मिरर घर में रखते हैं उसका अपना कोई अक्स होता है, उसका अपना कोई अक्स नहीं होता, वो ब्लैंक होता है। वो कब खूबसूरत बन जाता है? जब उसके सामने कोई खूबसूरत ऑब्जेक्ट आ जाता है। हम नीच हैं, आईने की तरह हैं। हमारी खूबसूरती क्या है कि हमें हुसैन का अक्स मिला है। हाँ, मैं पढ़ने वाली हूं या आप सुनने वाले हैं, हम कुछ भी नहीं हैं। हमारे इस अमल को, हमारी इस जिंदगी को, हमारे इस लम्हे को मोहब्बत अहलुल बैत ने हुस्न बख्शा है और जो कुछ है उनके तुफैल है। ना मैं कुछ, ना आप कुछ, ना कोई कुछ, सब उनके दर से है। और फिर हम यहाँ पर आए हैं, इस तहरीक का हिस्सा बने हैं, हमारा फर्ज क्या बनता है? छोटे बच्चे ज्यादा हैं, मैं उनकी थोड़ी सी तवज्जो हासिल करने के लिए, जो छोटे बच्चे उनके लिए, हाँ, कि आप इस फर्श अज़ा पर क्यों आए हैं, क्या मकसद है, क्या करने आए हैं, क्या मिलेगा? और फिर उसके बाद हमारी, हमारे जो बुजुर्ग थे उन्होंने मजलिसें इतनी अटेंड की, अब हमारी बारी आ गई है, आप सब प्यारे प्यारे बच्चे यहाँ पर आकर बैठे हो, तो हासिल क्या है, हमने करना क्या है? एक छोटा सा वाकया है, बहुत खूबसूरत। कहते हैं कि एक शख्स था जिसकी आदत ये थी कि वो लोगों से चीजें बोरो करता, लेता कि मैं थोड़ी देर के लिए ले रहा हूँ, वापस कर दूंगा, और कभी वापस ना करता। किसी से खाने की चीज बोरो की, किसी से ओढ़ने पहनने की, किसी से घर में रखने की, किसी से पैसा, यहाँ तक कि उसने इतने लोगों के साथ मिसलीड किया कि उसको जेल हो गई। और जब वो जेल में चला गया तो जेल में उसने जितने भी उसके साथ कैदी थे, जितने भी उसके साथ जेल में लोग थे, उन सब से चीजें मांगना शुरू करता। वो देते उसे, जब देते तो वापस आती ही ना। तो जितने भी जेल के लोग थे वो सब उससे नाराज हुए और वो जेलर के पास गए और कहने लगे इसको यहाँ से ले जाओ क्योंकि ये हमें यहाँ तंग करता है। अब एक बंदा सोचे जिसकी आदत ऐसी है कि उसको कोई जेल में भी रखने के लिए तैयार नहीं है, तो क्या करे उसे? काजी के पास उसका केस ले जाया गया और काजी से कहा गया फैसला करें, ना जेल में इसको रखा जा सकता है ना बाहर रख सकते हैं। तो काजी ने कहा कि हम इसके लिए एक यूनिक अनाउंसमेंट करेंगे और वो ये है, हमारा वर्डिक्ट ये है कि पूरे शहर को इन्फॉर्म कर दिया जाए, बता दिया जाए कि ये कैसा इंसान है और कोई इसके साथ कोई लेन देन, कोई डीलिंग, कोई अग्रीमेंट कुछ भी ना करे, लोग खुद इससे अपने आप को बचाएं, जेल इसका इलाज नहीं है। लिहाजा पुराना वक्त था तो आप जानते हैं तबल बजाना, तबल क्या होता है, एक बड़ा सा ड्रम होता है जिसके ऊपर बजा बजा के जो अनाउंसमेंट करने वाला है वो लोगों की पहले अटेंशन ग्रैब करता था, उसके बाद जो उसे अनाउंसमेंट करनी होती थी वो करता था। तो तबल बजाने वालों के बाजार में गए काजी और उसने कहा कि इसका फैसला ये आया है इस शख्स का कि कोई इसके साथ कोई अग्रीमेंट, कोई लेन देन, कोई डील ना करे, अगर किसी ने किया और उसको उसने धोखा दे दिया तो अदालत उसको ट्रीट नहीं करेगी, उसको कोर्ट में कोई भी नहीं सुनेगा, हर कोई अपनी एहतियात करे। ये अनाउंसमेंट है, कौन करेगा? एक तबल बजाने वाले ने कहा मैं करता हूँ। लिहाजा उसने क्या किया, अपने घोड़े पर उस आदमी को बिठाया, तबल बजाता पूरे बाजार में कहता फिरा कि इसके लिए हमारे कोर्ट से ये वर्डिक आया है कि कोई इसके साथ डीलिंग ना करे, कोई इसके साथ मामला ना करे, कोई इसके साथ अग्रीमेंट ना करे, अगर किसी ने किया और उसको धोखा हुआ तो कोर्ट उसको ट्रीट नहीं करेगी। जहां लोग खड़े होते वहां पर उस शख्स ने तबल बजा बजा कर ऐलान किया और कहा कि ये वो शख्स है जिसके लिए ये फैसला आया है, कोई इसके साथ डील ना करे, कोई इसके साथ अग्रीमेंट ना करे, और अगर किसी ने किया और उसको धोखा हो गया तो कोर्ट उसका जिम्मेदार नहीं होगा। पूरे शहर को ऐलान कर दिया, हर जगह बता दिया, जब सारे गली कूचे बाजार लोग सब हर जगह बात पहुंच गई, शाम हो गई, तबल बजाने वाले ने उस शख्स से कहा आप घोड़े से उतरो और मेरी फीस दो, मेरा काम हो गया। तो उस शख्स ने जो घोड़े पर था, जो चीजें लेकर धोखा देता था, उसने कहा तुम सारा दिन जो ऐलान करके सबको बता रहे थे तुमने खुद नहीं सुना, तुम सबको क्या कह रहे थे,
तुम सबको कह रहे थे मेरे साथ कोई डीलिंग ना करें, हाँ, और अगर किसी ने किया और उसको धोखा हुआ तो इंसाफ मिलने वाली जगह से भी इंसाफ नहीं मिलेगा। लिहाजा जो तुम दूसरों को होशियार कर रहे थे खुद भी होना था। हाँ, हम क्या हैं? हम तबल बजाने वाले। आप जो छोटे बड़े पढ़ने सुनने यहाँ पर ऑर्गेनाइज करने आए हैं, हम तबल बजाने वाले हैं, लेकिन इंटेलिजेंट सिंसियर जो ये जानते हैं कि हम इमाम का नाम दूसरों तक पहुंचाएंगे तो, लेकिन हम खुद भी सुनेंगे, लेकिन हम खुद भी उनमें शामिल हो जाएंगे, लेकिन हम खुद उस अनाउंसमेंट को सुनने से महरूम नहीं रहेंगे। लिहाजा हम जो आजादारी करते हैं, हम जो मजलिस में बैठते हैं, ये सारी दुनिया को पैगाम है कि वो जो अकेला सरजमीने करबला में नवासा रसूल मारा गया था, वो जो जुल्म हुआ था, वो जो इतना सितम ढाया गया था, खत्म नहीं हुआ। आज भी कुछ बाज़मीर लोग ऐसे मौजूद हैं जो उस जुल्म के ऊपर आवाज उठाते हैं, और जब वो आवाज उठाते हैं तो वो ये जानते हैं कि वो खुद वो जुल्म नहीं कर सकते, वो खुद उस जुल्म का हिस्सा नहीं बन सकते। हाँ, तो हमने सिर्फ इंफॉर्म नहीं करना, सिर्फ लोगों तक उस मैसेज को पहुंचाना नहीं है, हमने सिर्फ दूसरों तक पैगाम हुसैनी, अपने आप को भी, हमारा अपना किरदार, हमारा अपना वजूद, हमारा अपना इखलाक गम सैयद शहदा के साथ जुड़ा हुआ हो तो यकीनी तौर पर हम फिर इस फर्श पर आने का मकसद पूरा कर रहे हैं। आप बच्चे हैं, आप बच्चे होने के हिसाब से मुझे बताइए करबला किसको भेज देती है वापस खाली? किसी को भी नहीं। किस उम्र का इंसान है जो करबला में ना मिले? किस सिंफ का इंसान है जो इमाम ने अपने साथ ना रखा हो? किस मजहब का बंदा है, किस रंग और नस्ल का है जो करबला में शामिल ना हो? अजीब बात है। मैं आपको होमवर्क देती हूँ, खुद सोचे इसके ऊपर, तफक्कुर करें, गौर करें। गौर करना इस्लाम की सबसे बड़ी खासियत है। सबसे बड़ा जो इस्लाम का खासा है वो ये कि कहता है गौर करो। तुम सोचो, तुम जितने ज्यादा अच्छे सोचने वाले तफक्कुर करने वाले बनोगे उतने अच्छे मुसलमान बन जाओगे। सोचने की बात करबला की क्या है, ये कि करबला में मौला ने जब आपके पास शब आशूर सारे जमा हो गए तो आपने क्या किया? शराब बुझा दिए और फरमाया जाओ इनको सिर्फ मेरी गर्दन चाहिए, इनको आपसे कोई लेना देना नहीं, जाओ मेरी, मैंने तुम्हारे गर्दन से अपने हक को आजाद किया। हाँ, यानी अल्लाह नहीं पूछेगा, मैंने तुम्हें इजाजत दी, जाओ। जो आए हैं इमाम ने उनसे कहा आजाद हो जाओ, और जो नहीं आए जनाबे हबीब जनाबे जुहैर बिन कैन, आप उनका पीछा करते हैं, किसी को खत लिखते हैं, किसी के साथ साथ पड़ाव डालते हैं। हम सोचें कि इमाम का इंतखाब क्या है। आप जानते हैं जनाबे जुहैर बिन कैन जिनको पाने के लिए इमाम ने बार बार उनके साथ साथ अपने टेंट्स को लगाया और वो इमाम को अवॉइड कर रहे, वो इमाम के करीब नहीं आना चाहते थे, लेकिन इमाम ने उनके करीब जाकर आखिर में अपना मैसेंजर भेजा और फिर जनाबे जुहैर बिन कैन इमाम के साथ शामिल हुए। आप बार बार जुड़े। आप जानते हैं जुहैर बिन कैन कौन थे? आप उस्मानियुल अकीदा थे, जैसे आजकल हम सुन्नी कहते हैं। एक उस्मानियुल अकीदा ये कहकर इमाम से दूर भागता था कि अली का बेटा है, ये कहता है मेरा बाबा पहला खलीफा और हम कहते हैं चौथा खलीफा है, लिहाजा हम एक पेज पर नहीं है, फिर इमाम से मैं दूर ही रहूं। लिहाजा जुहैर बिन कैन से इमाम ने होमवर्क, इमाम ने जुहैर बिन कैन के अंदर क्या देखा, एक सुन्नी के अंदर क्या देखा, एक उस्मानी उल अकीदे के पीछा क्यों किया, उसको अपने साथ शामिल क्यों किया, क्या खासियत थी जनाबे हबीब इब्ने मज़ाहिर की कि वो कूफे में अपने घर में खाना खा रहे थे जब इमाम का खत आपको आकर मिलता है। रिवायत ऐसे ही कहती है कि आप अपने घर में, इसका मतलब है कि आप एक नॉर्मल लाइफ में थे और आप वहां मौजूद थे, आप इमाम के पास नहीं थे, इमाम ने खत लिखा, अपने पास बुलाया। क्या चीज है हबीब इब्ने मज़ाहिर की जो इमाम को मजबूर करती है कि इमाम उसे अपने पास
दावत लेकर बुलाएं, ये मेरे और आपके सोचने की बातें हैं कि हम सोचें कि हम किस कैटेगरी में आते हैं। और तीसरी कैटेगरी जो बहुत हमारी अकलों को हैरान करती है, मेरी जान कुर्बान, जो शबे आशूर ना बुलाने वालों में है ना भेजने वालों में है, दोनों में नहीं है, और आकर इमाम से ये सवाल करती है कि जो हस्ती के मौला क्या मेरा नाम शहदा की फहरिस्त में है, शहदा की लिस्ट में मेरा नाम है जनाब कासिम टीनेजर, जो जानते हैं कि मुझे तो इमाम नहीं बुलाएंगे, मैं तो इतना बड़ा इंडिपेंडेंट एक बंदा नहीं हूं कि इमाम मुझे बुलाए, जो ये भी जानते हैं कि इमाम ने मुझे इतना बड़ा भी नहीं समझा कि मुझे मुजाहिदों के दरमियान उस खेमे में बिठाएं, लिहाजा ना मैं पहली कैटेगरी में ना दूसरी, मैं तीसरी में जो जनाब कासिम ने खुद अपने लिए क्रिएट की और आपने जाकर खुद सवाल किया क्या मेरा नाम है, ये एक टीन एजर की लीडरशिप है करबला में। हाँ, टीन एजर की लीडरशिप के आपने तौफीक के लिए इंतजार नहीं करना, सोचना नहीं है कि कब वो आपके पास आए, आपने तौफीक के पास जाना है, आपने इबादत के लिए जाना है, आपने अपने लिए अपॉर्चुनिटी खुद क्रिएट करनी है, अपनी जगह के लिए खुद आपने सवाल करना है। और वो तीसरी कैटेगरी जो करबला में बनी उसने 72 की अदद को पूरा किया, सुभान अल्लाह, हाँ उसने 72 का अदद पूरा किया। लिहाजा हम जब इमाम के साथ शामिल होना चाहते हैं तो लाजमी है हमारे लिए कि हम जानते हो कि इमाम हमसे या अपने पास आने वालों से क्या चाहते हैं। हम हबीब इब्ने मज़ाहिर को ज्यारत में याद करते हैं, हम हबीब इब्ने मज़ाहिर के पास जब कब्र इमाम हुसैन की ज्यारत के लिए जाते हैं तो उनकी ज्यारत करते हैं। आज भी देखिए इमाम ने न जाने क्या रिश्ता है, मैं बार बार कह रही हूँ होमवर्क है, हो सकता है आते जाते मैं कल आपसे पूछूं कि हमने हबीब इब्ने मज़ाहिर की क्या क्वालिटी थी। देखिए हम चाहते हैं कि 313 में शामिल हो, है ना, 313 के लिए हमारे पास गाइडलाइन कहाँ है, कैसे पता चले कि 313 ऐसे होंगे जो हम कहें कि हमें एक बहुत मुनज्जम क्लियर कट 313 की क्वालिटीज चाहिए ताकि हम टिक करते जाएं, हम अपनी एक चेकलिस्ट बना लें कि अच्छा अगर 12 क्वालिटीज हैं 20 क्वालिटीज हैं तो ये हमें लेकर आनी है, हमें चाहिए कोई एग्जाम्पल। 313 वाली 72 है, 72 है, और हम आशुराई तब होंगे अगर हम 72 में से 70 को जानते हैं। हमने सबसे बड़ी कोताही क्या की है, हमने इम्मा को तो किसी हद तक पहचानने की कोशिश की लेकिन जो रास्ता इमाम तक जाता है यानी इमाम के कंपेनियंस जो आपके साथी हैं उनको दर्क नहीं किया। जनाब हबीब इब्ने मज़ाहिर का कमाल क्या है, आपकी सफात क्या है, आपकी खासियत क्या है, इसको अगर हम टटोलेंगे तो हम इमाम हुसैन के करीब होंगे और इमाम हुसैन के कंपेनियंस आपके असहाब को जान सकेंगे तो यकीनी सी बात है फिर उसके बाद हमारे लिए अपने वक्त के इमाम की नुसरत सहल व आसान होगी। एक दफा सलवात पढ़ दीजिए। लिहाजा तीसरी चीज जो रोजे अव्वल मुहर्रम हम सब के लिए जाननी जरूरी है, एक हदीस जो अक्ल को हैरान करती है, मेरे मौला इमाम जाफर सादिक अलैहि सलातो व सलाम अल्लाह जो हमारी अक्ल को हैरान करती है वो ये कि आपने फरमाया अगर कोई मेरे जद की मोहब्बत में मक्खी के पर के बराबर भी आंसू गिराए उसके ऊपर जन्नत वाजिब है, उसके ऊपर जन्नत वाजिब है। आप ये हदीस किस तरह से किसी ऐसे को सुना सकते हैं और उसके ईमान में इजाफा करवा सकते हैं जो शिया या आजादार नहीं है, ऐसा है या नहीं, जो हमारे यूनिवर्सिटी गोइंग होते हैं उनको ये ऐसी अहादीस सुना के उनका मजाक उड़ाया जाता है और कहते हैं कि ये शिया कहते हैं मक्खी के पर के बराबर इमाम हुसैन पर रोल होते इतना छोटा सा आंसू जन्नत वाजिब हो जाएगी। एतराज होता है, हुब्बे इमाम हुसैन पर जो एक आंसू है इमाम फरमाते हैं उसकी कीमत इतनी ज्यादा है और हम मानते हैं, हम इसलिए मानते हैं क्योंकि इमाम ने फरमाया है, लेकिन उसकी वर्थ कैसे इतनी ज्यादा हो गई कि वो मक्खी के पर के बराबर आंसू अगर जन्नत खरीद सकता है, एक इंसान की अक्ल को भी खरीद ले
किसी की बसीरत का दरवाजा खोल दे, किसी इंसान को मुहिब इमाम हुसैन बना दे। ये अहादीस याद रखिए कि ये अहादीस इसलिए नहीं होती कि सिर्फ हमारे ईमान में इजाफा हो, इसलिए होती है कि हम दूसरों के लिए भी उलूम आइम्मा का दरवाजा खोल सकें और उन्हें बता सकें कि उलूम अहलुल बैत कितने वसी हैं। ये चीजें जो हमारे सामने थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी हैं, उससे कहीं दर्जे ज्यादा, उससे कहीं दर्जे बड़ी हैं। लिहाजा ये हदीस जब सुनाई जाती है, कैसे कैसे हो सकता है कि एक मक्खी के पर के बराबर का आंसू हमारे ऊपर जन्नत को वाजिब कर दे। तो देखिए, खुदा कुरान में भी कहता है, अल्लाह तुम्हारे आमाल को नहीं तुम्हारे दिलों को देखता है ना। बहुत मशहूर रिवायत है कि आमाल का दारोमदार, आमाल का दारोमदार नीयत पर है। यानी अमल क्या है, नहीं चाहिए अल्लाह को, नीयत क्या है बताओ। हाँ, क्या फर्क है अमल और नीयत के होने या ना होने से, क्या फर्क पड़ जाता है? आप जानते हैं, इतने लोग थे जिन्होंने जंगे की, बहुत सारे थे ना, यहाँ तक कि किसी को कहा गया कि ये अल्लाह की सैफुल्लाह, अल्लाह की तलवार है, कहा गया ये फातेह ईरान है या नहीं तारीख में, मुसलमान तारीख में ऐसे लोग हैं। उनकी इतनी फुतूहात को, इतने लोगों को मारने को रसूल खुदा ने कहाँ एक्नॉलेज किया, किस तरह से उसको एक्नॉलेज करते हुए आपने बताया हो कि ये जो इतनी तलवारें इन्होंने चलाई हैं, इसका ये नतीजा निकला है? खामोशी है। हाँ, अलबत्ता जब अमीर अल मोमिनीन आप खंदक या अहजाब के मकाम पर अम्र इब्ने अब्दुवत के सामने एक जरबत, कितनी जरबतें दूसरों ने चलाई कि सैफुल्लाह कहलाए, लेकिन अमीर कायनात ने एक जरबत अम्र इब्ने अब्दुवत पर मारी, तो आपने क्या फरमाया, ये कुरान और अहले बैत थकलैन, वही है ना, फरमाया ये कुरान और अहले बैत से भी ज्यादा गिरा कदर है। नबी खुदा कह रहे हैं कि उसकी नीयत में और इसकी नीयत में फर्क है। अली की नीयत एक जरबत इतनी खालिस है कि कोई ईरान फतह कर दे, नबी कुछ नहीं कहते, अली एक जरबत खुलूस से मारते हैं, फरमाते हैं पूरा कुरान और कुल अहलुल बैत के बराबर है। इसी तरह मस्जिद बनाई गई, एक मस्जिद कुबा मदीने के करीब और एक मस्जिद ज़रार, क्या फर्क था दोनों में, एक आज भी बाकी है, दूसरी गिरा दी गई, क्या फर्क था? नियत का, एक नियत थी अल्लाह की बंदगी की और दूसरी नियत थी सिर्फ ये कि हम लोगों को अपनी जानिब रागिब कर सकें। कहा नियत खराब, अमल नहीं चाहिए, अब ये मस्जिद नहीं है। अल्लाह क्या कहता है, मुझे अमल नहीं चाहिए, मुझे नियत की खालिसियत चाहिए है। इसी तरह एक कदम और आगे जाएं, बिस्तर पर कौन नहीं सोता, सब सोते हैं, हर रोज सोते हैं, एक ऐसा अमल है जो हर कोई करता है। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जो सूरह फातिहा और सूरह इखलास तीन दफा पढ़कर वजू करके बिस्तर पर जाते हैं कि ये हमारे लिए सबसे अफजल इबादत है, कुल कुरान खत्म करके जिहाद करके सोने के बराबर है, दुरुस्त। लेकिन एक शब बिस्तर रसूल पर अली का सोना क्या है, सोना बड़ी बात है, कौन नहीं सोता, सब सोते हैं, लेकिन अमीर अल मोमिनीन बिस्तर पर सोए। अल्लाह ने क्या कहा, वमिन अन्नासी मैं यश्री नफ्सहु तगा मरदात अल्लाह, वो सोया नहीं, उसने अल्लाह की मर्जी खरीद ली, ये नींद नहीं थी, नीयत इतनी खालिस थी कि उस सोने के बदले में मेरी सारी मर्जी अली ने खरीद ली। सोना कोई अफजल अमल नहीं है, शब कद्र आती है, नीमा शाबान आती, सबसे पहले क्या कहते हैं, शबेदारी होगी, क्यों, सोना हैवानी अमल है। और नीयत की खालिसियत इस सोने को क्या बना देता है कि खुदा कहता है लोगों में से कुछ ऐसे हैं जो मेरी मर्जी को खरीद लेते,
खरीद लेते हैं। लिहाजा बात अमल की नहीं है, बात नीयत की है। नीयत की तासीर ये है कि वो एक छोटी सी चीज को अजीम बना देता है। लिहाजा बात मक्खी के पर आंसू की नहीं है, मक्खी के बराबर पर के बराबर अश की नहीं है, बात नीयत की खालिसियत की है कि वो खालिसियत जब तराजू मीजान में एक जानिब रखा जाएगा उस खुलूस को, तो वो इतना ज्यादा गिरा कदर है कि उसके बदले खुदा जन्नत दे देगा इंशाअल्लाह। हाँ तो कुरान, ये सारे वाकयात कुरानी हैं। हाँ कुरान से हटकर हमें बात नहीं करनी चाहिए, वरना बहुत सारी चीजें जो है वो हमारे लिए अपने ऊपर और फिर उसके बाद अपने बच्चों पर और फिर दूसरों पर भी साबित करना दुश्वार हो जाती। लिहाजा मक्खी के पर के बराबर अमल कुछ नहीं है, इखलास की खूबसूरती है जो किसी भी इंसान को इमाम के करीब कर देती है। मेरी जान कुर्बान उस अश्क पर, उस आंसू पर जो रसूल खुदा ने इमाम हुसैन पर बहाए। हमारे आंसुओं की कीमत कुछ भी नहीं उन आंसुओं के सामने जो रहमतुल्लिल ने विलादत इमाम हुसैन के वक्त बहाए। जनाब फातिमा तो जारा का दिल घबराया, आपने सवाल किया, कहा है बाबा जान आप मेरे फर्जंद की विलादत के वक्त गिरिया कर रहे हैं। आपने फरमाया वल्लाह सिर्फ मैं नहीं, जमीन और आसमान के माबेन जितनी भी खलाइक हैं वो सब गिरिया कर रही हैं। बीबी ने सवाल किया क्या बाबा जान क्या वजह है, आपने फरमाया ये मेरा प्यारा दश्त में तन्हा मारा जाएगा और इसकी मदद करने के लिए कोई हाजिर ना होगा। जानते हैं जनाब फातिमा ने मसाइब इमाम हुसैन सुनने के बाद क्या सवाल किया? आपने सवाल किया कह बाबा जान जब मेरा हुसैन मारा जाएगा तो क्या कोई हुसैन के गम को याद करेगा? जानती थी कि हुसैन हक पर होगा, यकीनन खात्मा बिल खैर होगा। लेकिन बीबी ने सवाल ये किया कि क्या मेरे फर्जंद को कोई याद करेगा, उसकी इस कुर्बानी का जिक्र करेगा? रसूल खुदा जबान सादिक से फरमाते हैं फातिमा अल्लाह एक कौम को पैदा करेगा, वो कौम तुम्हारे हुसैन के गम में गम करेगी, वो अश्क बहाएगी और हुसैन की तन्हाई को फरामोश ना होने देगी। बीबी ने जब ये सुना तो आपने फरमाया ए मेरे बाबा वो कौम जब मेरे फर्जंद को याद करेगी उस पर गिरिया करेगी तो मैं हाथ उठा कर दुआ करती हूँ कि परवरदिगार उन्हें मेरे समेत खातून जन्नत के समेत वारिद बहेश्त करें। ये वादा है जनाब फातिमा ज़हरा का कि आप हुसैन पर अश्क बहाने वालों को अपने हमराह बहेश्त में लेकर जाएंगे। मेरी जान कुर्बान मेरी बीवी के इस वादे के ऊपर। आप जानते हैं कयामत का आगाज भी मजलिस इमाम हुसैन से होगा, जब परवरदिगार आलम तमाम लोगों के सफ़े बांध लेगा, जन्नतियों को जन्नत और जहन्नमियों के लिए जहन्नम का ऐलान कर दिया जाएगा। रिवायत है कि उस वक्त जनाब फातिमा ज़हरा सामने जाहिर होंगी, आपके एक हाथ में इमाम हुसैन का बोसीदा कुर्ता होगा, खून आलूद कुर्ता होगा, और आपके दूसरे हाथ में अबुल फज़ल अब्बास के कटे हुए शाने। आप अल्लाह से कहेंगे परवरदिगार जिन्होंने मेरे हुसैन पर, मेरे फर्जंद अब्बास पर और उनकी आल पर जुल्म किया, उनके और हमारे दरमियान अपनी अदालत से फैसला कर। खुदा वंदे करीम कहेगा खातून जन्नत तू जहां चाहे जैसे चाहे इनको वारिद जन्नत और जहन्नम कर दे। और उस वक्त गौर से सुनिए, उस वक्त बीवी हमारे चेहरों को, आपके चेहरों को पहचानेंगी कि मेरे हुसैन का गम करती थी, ये मेरे हुसैन पर अश्क बहाती थी, ये फर्श अज़ा में जाकर आंसू बहाती, ये कभी तन्हाई में बैठकर मेरे हुसैन के मसाइब को सुनकर उस पर अश्क बहाती थी। ए मेरी बीवी, ए खातून कयामत, हम क्यों ना उस हुसैन पर अश्क बहाए जिसकी मुसीबत पर जिन्नों इंस मलाइका हूर गिलमान सब ने गिरिया किया है। कहते हैं 28 रजब को मौला करबला की जानिब मदीने से निकले हैं, जब मदीने से निकले हैं तो सैयद शहदा ने मदीने में विदा के लिए सबसे पहले रोजा रसूल का रुख किया,
सीरत थी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की, हर रोज रोज़े रसूल पर दो रकत नमाज पढ़ते, कुरान की तिलावत करते। आपने हाशिम मामून कुरान की तिलावत फरमाई, दो रकत नमाज पढ़ी और उसके बाद आपने एक मर्सिया पढ़ा, फरमाया ए मेरे नाना आपकी ये उम्मत मुझसे जुदा कर रही है, मेरे लिए आपकी जात बिल्कुल वैसी है जैसे दूध पीते हुए बच्चे के लिए माँ का सीना। लेकिन ए नाना मुझसे ये आराम और सुकून छीना जा रहा है, वो वादा जो मैंने कमसिनी में आपसे किया था कि दीन बचाऊंगा इस्लाम जिंदा रखूंगा, ए नाना आपका लाल वो वादा पूरा करने चला। रिवायत है कि जन्नतुल बकी की जानिब चले, जन्नतुल बकी की तरफ जब मौला गए तो आपने इमाम हसन मुश्तबा को सिर्फीन याद दिलाई, नहरवान याद दिलाई, जमल याद दिलाई, फरमाया है मेरे भाई जितने बीमार रखे हुए हम दोनों बाबा के साथ साथ हर जंग में मैदान में उतरे। ऐ मेरे भाई कोई मैदान जंग ऐसा ना था जहां आपने कदम रखे हो और आपके भाई हुसैन ने आपको तन्हा छोड़ दिया हो। मैं खामिसे आहले किस्सा हूँ, पंजतन में आखिरी हूँ, मैं खामिसे आहले किस्सा हूँ, मैं पंजतन का आखिरी फर्द हूँ और मैदान जंग की जानिब जाता हूँ। लेकिन आज मेरे साथ ना रसूल है, ना बाबा अली है, ना माँ फातिमा ज़हरा है, और ऐ मेरे भाई तुम भी कब्र में सो गए। अब हुसैन तन्हा सुए महाज जाता है। इसके बाद रिवायत कहती है आपने इमाम जनाबे फातिमा ज़हरा की गुमनाम कब्र की जाने बढ़ना शुरू किया। हुसैन जब कब्र रसूल खुदा पर गए तो एक मुजाहिद की तरह गए, कब्र जनाबे इमाम हसन पर तशरीफ लेकर गए तो मुजाहिद की तरह गए, लेकिन जब कब्र जहरा पर जाने का वक्त आया तो एक बच्चे की मानिंद, एक ऐसे बच्चे की मानिंद जो एक साल का होता जात वो हस्ती जब जनाबे फातिमा की कब्र के करीब जाती तो सर से अमामा गिरा, कांधे से कबा गिरी, लेकिन हुसैन अम्मा जहरा या जहरा कहते हुए सुए कब्र फातिमा जहरा पहुंचे। मेरी जान कुर्बान मेरे मौला के इस मरसिए पर सलाम भी भेजा तो अपनी माँ पर कैसा सलाम भेजा, फरमाया सलाम अलैका अय्यतुहस सिद्दीका शहीदा, मेरा सलाम उस सच्ची खातून पर जिसको शहीद कर दिया गया। हाय कल्बे हुसैन में फदक का दर्द बाकी है, कल्बे हुसैन में दरवाजा गिरने का दर्द बाकी है, टूटी हुई पसलियां फातिमा तो सहरा की कल्बे हुसैन में बाकी है। हाय मेरा मेरी बीबी का 18 साल की जवानी में ज़ईफ हो जाना हुसैन की याद में बाकी है, हाय फदक को झुटलाए जाना बाकी है, हाय फातिमा की गवाही झुटलाई गई, दर्द हुसैन को सताता है इसीलिए कहते हैं मेरी सच्ची माँ, मेरा सच बोलने वाला सहारा जिसको सच बोलने पर शहीद कर दिया गया। याद है हुसैन को मेरी माँ फातिमा ज़हरा कैसे कैसे कब कब जन्नतुल बकी में गिरिया करती, सैन खाना में गिरिया करती, या फिर बैतुल अहज़ान की तन्हाइयों में गिरिया करती। मौला ने सलाम जो दिया कब्र फातिमा ज़हरा से जवाब आया है मेरे लाल, तूने सफर का आगाज किया तेरी माँ ने कब्र छोड़ दी। अल्लाह की औलादों को सलामत रखे, अल्लाह की औलादों की खुशियां आपको दिखाए, बीवी की कब्र से आवाज आई है मेरे लाल ए मेरे हुसैन तूने सफर का आगाज किया, तेरी माँ भी तेरे हमरा होगी, तू करबला पहुंचेगा जहरा वहां होगी, अली अकबर के सीने पर बर्छी लगेगी माँ जहरा गिरिया करेगी, अब्बास के शाने कटेंगे फातिमा तो जहरा बाल परेशान करेगी, और ऐ मेरे लाल जब तू दौड़ते हुए
जब तू दौड़ते हुए घोड़े से गिरेगा तेरी मौत उस पर गिरी। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آ
وغير سوء حالنا بحسن حال وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير پروردگار ہماری اس قلیل سی عبادت کو اپنی درگاہ عظیم میں مقبول فرما اور ہم راہمین اس فرش عذاب پر جتنی بھی مؤمنات شریک ہیں اپنے دلوں میں آ جاتی ہیں بے حق فاطمۃ الزہرا ان سب کی بلی حاجات کے برابر فرما میرے آقا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما اور جب مولا ظہور فرمائیں تو ہمیں ہمارے بزرگوں اور بچوں سمیت ان کے اصحاب اور احوال میں جگہ عنایت فرما آپ بتائیں جی نظر ایک سورہ فاتحہ شہداء کربلا کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم الخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير آمين يا رب العالمين ما تمام السنين